बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बर्ड केयर में सबको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि ऑस्ट्रेलियन पैरट में पट्ठे और अडल्ट में फ़र्क क्या है। इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल बर्ड केयर को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको पट्ठों का बताता हूँ। पट्ठे जो उनसे होते हैं, जब भी आप उनको देखेंगे, उनके जो उनके सर के बाल हो गए, आगे वाला जो सा शेड होगा वो जो सा उनके ऊपर बिल्कुल उनका फुल कलर नहीं आया होगा, यानी कि जो सा माथा होगा उस पर आधा कलर आया होगा, आधा नहीं। इसकी निस्बत जब अडल्ट की तरफ आए यानी बड़े की तरफ, उसका जो सा फेस है ना, माथा उसका बिल्कुल साफ़ होगा, क्लियर उसका जो सा रंग नज़र आ रहा होगा। तो ये आपने टिप को अपना कर अपने परिंदों में से जज कर सकते हैं कि अडल्ट है या पट्टा है। और दूसरा टिप ये है कि उनकी नोज़ का कलर जो सा अडल्ट होगा उसकी नोज़ का कलर फुल ब्लू होगा, फीमेल का फुल वाइट होगा। अगर पट्टे हैं तो उनकी नोज़ का कलर पर्पल रंग का होगा, यानी मेल का जो सा रंग होगा वो फुल जो सा ना ब्लू नहीं होगा, वो पर्पल रंग का होगा। और फीमेल का भी कलर जो सा नोज़ का फुल वाइट नहीं होगा, वो भी थोड़ा थोड़ा पिंक टाइप का होगा। तो इसी टिप को अपना कर अपने परिंदों को जज कर सकते हैं कि ये अडल्ट है और ये पट्टा है। इन दो टिप को अपना कर आप अपने परिंदों में जज कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल बर्ड केयर को सब्सक्राइब कर दें।